तो दोस्तों, डुअल स्टार्टर का हम लोग स्टार्टर बना लिया, वायरिंग सीख लिया। अब बनाते हैं रिवर्स एंड फॉरवर्ड स्टार्टर, जो कि मोटर को दोनों रोटेशन घुमाने का स्टार्टर होता है। ठीक है दोस्तों, रिवर्स भी और फॉरवर्ड भी, जो लिफ्ट में यूज होता है, कोई सामान नीचे से ऊपर उठाने के लिए यूज होता है। ठीक है दोस्तों, तो उसका मैं एक स्टार्टर में दोनों भी काम करता है, रिवर्स भी करना, फॉरवर्ड भी करना। तो उसका मैं आपको ड्राइंग के हिसाब से डायग्राम समझाता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो उसके लिए दो कॉन्टेक्टर होता है और तीन पुश बटन होता है, जिसमें कि दो एनओ होता है, एक एनसी होता है। ठीक है दोस्तों, तो मैं बनाता हूँ, देखिए। ये मेरा कॉन्टेक्टर हो गया दोस्तों। कॉन्टेक्टर फर्स्ट, इसमें तीन पॉइंट होता है आर वाई बी का। ठीक है दोस्तों, तीन इनपुट तीन आउटपुट। ठीक है दोस्तों, ये वाला मेरा इनपुट हो गया आर वाई बी और ये आउटपुट हो गया। ठीक है दोस्तों, ये भी आर वाई बी है। अब इसका जो मेन कॉन्ट्रैक्टर यह हो गया, इसके ऊपर में एक ऑक्सिलरी व्हाइट कलर का कॉन्ट्रैक्टर होता है, ऑक्सिलरी कॉन्ट्रैक्टर होता है, जो कॉइल के साथ होता है। वो मैग्नेटिक कॉइल जो होता है, उसका कनेक्टर भी इसी में होता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें भी तीन पॉइंट होता है। ये जो पॉइंट है, ये वाला मेरा कॉइल का हो गया दोस्तों। कॉइल में मुझे 220 वोल्ट चाहिए, तो ये वाला कॉइल का हो गया। ये A1 होता है। ठीक है दोस्तों, A1 होता है, ये A2 होता है। ठीक है, और ये वाला पॉइंट होता है NO का होता है, नॉर्मल ओपन, और ये NC होता है। NC होता है। जब मैं कॉन्टेक्टर जब करंट लेता है, तो ये इसको इससे मिलाता है, इसको इससे मिलाता है, इसको इससे मिलाता है, और इसको इससे मिलाता है, और जो NC है ये क्लोज रहता है, तो इसको ओपन कर देता है। ठीक है दोस्तों, तो इसमें मेरे को दो कॉन्टेक्टर चाहिए रिवर्स फॉरवर्ड बनाने के लिए। तो ऐसा ही सेम मैं और एक कॉन्टेक्टर बनाता हूँ दोस्तों। इसमें भी सेम ऐसा ही कॉन्टेक्टर आएगा। इसमें भी तीन पॉइंट रहेगा, और इसका भी ऑक्सिलरी कॉन्टेक्टर रहेगा ऊपर में, इसमें भी तीन पॉइंट रहेगा। ठीक है दोस्तों, ये भी आर वाई बी का रहेगा, और ये आउटपुट रहेगा आर वाई बी का। और जो ये है एनओ पॉइंट रहेगा, ये एनसी रहेगा। ये जो हो गया मेरा A1 और A2, ये दोनों का कॉइल का है, 220 वोल्ट चाहिए इसमें। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको वायरिंग कैसे करूँगा, मुझे क्या करना है, पहले एक NC बटन लेना है। ठीक है दोस्तों, ये मेरा NC बटन हो गया, क्योंकि ये क्लोज रहता है, दो पॉइंट है NC का, और ये प्रेस करने का होता है, ये जो क्लोज रहता है। और दो NO लेना है। तो NO में लेने के लिए क्या करना दोस्तों, ये जो दोनों पॉइंट होता है ये ओपन रहता है। NO मतलब ये पुश बटन होता है, जो प्रेस करने के लिए। ठीक है दोस्तों, जब इसको प्रेस करते हैं तो दोनों क्लोज हो जाता है, और इसको जब मैं प्रेस करूंगा तो ये ओपन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो वायरिंग कैसे करेंगे, अभी जो मेरा MCB है, ठीक है दोस्तों, ये R Y B और ये N हो गया न्यूट्रल, R Y B न्यूट्रल। ठीक है दोस्तों, MCB हो गया ये मेरा। तो मैं इसको क्या करूंगा, मैं एक फेज लूंगा, यहाँ से एक फेज लेकर के मैं पहले NC बटन पे दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, और यहाँ से मैं दो फेज निकालूंगा, दो वायर निकालूंगा, ये पॉइंट से दो वायर निकाल करके मैं एक यहाँ पे दे दूंगा, और दूसरा वाला फिर से मैं एक पॉइंट यहाँ पे दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, और फिर मैं यहाँ से एक पॉइंट निकालूंगा। ठीक है दोस्तों, एक पॉइंट निकाल करके मैं NO में दे दूंगा, क्योंकि वो नॉर्मल ओपन है, क्लोज हो जाएगा वो।
ठीक है दोस्तों, जब करंट जाएगा कलोड इंटरलॉक होगा, ये पॉइंट का इंटरलॉक हो जाएगा। और सेम इसका भी मैं एक पॉइंट कहाँ दूंगा, NO में दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब जो ये पॉइंट रहेगा मैं यहाँ से इसको लूप करके A1 में दे दूंगा और इसको भी लूप करके A1 में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब जो मेरा ये वाला पॉइंट है ये दोनों छूटा हुआ है, तो इसको मैं क्या करूंगा, ये मेरा स्टार्टर हो गया फॉरवर्ड का और ये हो गया मेरा रिवर्स का हो गया। तो मैं एक टाइम जब प्रेस करूंगा तो मेरा एक ही कॉन्टेक्टर चलना चाहिए, चाहे तो रिवर्स का चाहे तो फॉरवर्ड का, दोनों चलेगा तो मेरा स्पार्क हो जाएगा, बर्न हो जाएगा कॉन्टेक्टर, एक साथ भी चलेगा। तो मैं एक साथ चलाने के लिए, नहीं चलाने के लिए क्या करूंगा, इसका जो आउटपुट रहेगा NO बटन का, पहले मैं रिवर्स का NC में कनेक्ट करूंगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि वो क्लोज रहता है, जब मेरा ये ऑन करेंगे तो ये क्लोज रहेगा तो करंट पास करेगा। ठीक है दोस्तों, अब फिर मैं यहाँ से ये वायर उठा करके मैं A1 में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, क्योंकि जब मैं इसको ऑन करूंगा तो ये क्लोज रहेगा, मतलब करंट पास करेगा तो इसको मेरा ऑन करेगा। ठीक है दोस्तों, और ये ऑन नहीं हो पाएगा क्योंकि इसका जो मैं ये करूंगा, ये वाले का प्रेस करूंगा तो इसका मेरा आउटपुट इधर से जाकर के इसका NC में जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो जब मेरा ये ऑन रहेगा, ये क्लोज रहेगा, तो ये मेरा जब NC है ये NO हो जाएगा, जब ये रनिंग कंडीशन में रहेगा NO हो जाएगा, मतलब ओपन हो जाएगा। तो अगर मैं ये ऑन है मेरा, अगर ये इसको प्रेस करूंगा तो मेरा ये NO है, तो यहाँ से करंट जो मैं एक वायर निकाल करके इसमें लेके आऊंगा, इसका A1 में लेके आऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो जब मैं ये प्रेस करूंगा तो ये पास करके ये ऑन रखेगा, ये ऑन रखेगा। अगर रनिंग में मैं इसको प्रेस करूंगा तो यहाँ पे मेरा NO कटा हुआ रहेगा, तो ये सिस्टम ऑन होने नहीं देगा, क्योंकि एक टाइम में एक ही चलेगा, चाहे तो रिवर्स चला नहीं तो फॉरवर्ड चलाओ। ठीक है दोस्तों, तो ऐसा इसका वायरिंग होता है। A1 का हो गया, अब मेरा हो गया A2 का। A2 में मैं क्या दूंगा, न्यूट्रल दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो न्यूट्रल मैं इसका भी लूप करूंगा और इसका भी A2 में न्यूट्रल दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका इसका दोनों का न्यूट्रल मिला करके डायरेक्ट मैं यहाँ न्यूट्रल में दे दूंगा। ठीक है दोस्तों, अब ये हो गया मेरा सिस्टम का वायरिंग। अब मैं इसको क्या करूंगा, इसमें भी RYB ला करके दे दूंगा, आउटपुट RYB मैं ला करके दे दूंगा इसमें। ठीक है दोस्तों, ये मेरा रिवर्स का हो गया। जब मैं इधर से फिर इसमें टाइप करूंगा ये कॉन्टेक्टर में, तो R वाला मैं इसमें दूंगा, तो Y वाला मैं इसमें दे दूंगा और B वाला पॉइंट जो है मैं सेंटर में दे दूंगा, Y का पॉइंट में, क्योंकि ये रिवर्स करने, फॉरवर्ड करने के लिए उल्टा चलाना पड़ेगा, उल्टा के लिए मुझे एक बार चेंजेस करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, और ये मेरा मोटर का हो गया, 3 पॉइंट हो गया दोस्तों। तो मोटर का मैं दोनों का सेम में दे दूंगा आउटपुट, जो कॉन्ट्रैक्टर का मेन आउटपुट होता है मैं तीनों का पॉइंट दे दूंगा और यहीं से टैप करके मैं RY को दे दूंगा। ठीक है, यहीं से ये मेरा सिस्टम हो जाएगा ऑन। ठीक है दोस्तों, तो ये मेरा हो गया NC, ये पॉइंट हो गया मेरा NO और ये भी पॉइंट हो गया मेरा NO। ठीक है दोस्तों, ये हो गया मेरा कॉन्टेक्टर। ठीक है, और ये भी हो गया मेरा कॉन्टेक्टर, ये वाला, ये हो गया आपका रिवर्स कॉन्टेक्टर, वो फॉरवर्ड कॉन्टेक्टर। ठीक है दोस्तों, तो थोड़ा मेरा जगह का कम हो गया, थोड़ा वायर इधर उधर हो गया। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ से मैं RYB डायरेक्ट कॉन्टेक्टर में दे दूंगा। तो ठीक है, आज ये